गाइस, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन विद दीपक को और बेल आइकन जरूर दबाएं सो दैट आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे हमारे अपकमिंग वीडियो। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो हम आ गए हैं रेशियो एंड प्रपोर्शन पार्ट थर्ड के साथ। इस पे हमने जो बहुत ही मेन क्वेश्चन कॉइन्स के होते हैं हमने वो लिए हैं रेशियो एंड प्रपोर्शन के, और साथ में इनकम एंड एक्सपेंडिचर्स के भी क्वेश्चन लिए हैं कुछ। तो गाइस ये वीडियो थोड़ी शॉर्ट रहेगी और उसके बाद हमारी जो लास्ट वीडियो आएगी रेशियो एंड प्रपोर्शन में वो भी 6 से 7 मिनट की रहेगी और वो हमारी लास्ट वीडियो रहेगी। उसके बाद अगर आपको कोई भी उसके बाद रेशियो एंड प्रपोर्शन में प्रॉब्लम आए तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, सो दैट हम वो क्वेरीज और क्वेश्चंस को देखें और उसके बाद उसको आपको सॉल्व करके बताएं। ओके गाइस, तो रेशियो एंड प्रपोर्शन का पार्ट थर्ड स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो गाइस ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। ए इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्यूब ऑफ बी। इफ़ ए इक्वल टू 3 देन बी इक्वल टू 2। इफ़ ए इक्वल टू 8/9 देन फाइंड द वैल्यू ऑफ बी। आपके ऑप्शन है फर्स्ट 4, सेकंड 7, थर्ड 9 एंड फोर्थ 3। इसमें हिंदी में देख लेते हैं। ए क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है बी के क्यूब के। इफ़ हमें दे रखी है ए की वैल्यू 3 दे रखी है, बी की वैल्यू 2 है। अगर ए की वैल्यू 8/9 रहे तो वैल्यू ऑफ बी क्या होगी पूछ रहा है हमसे। ठीक है गाइस, तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमें दे रखा है ए इज़ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू 1/1 बी क्यूब। तो यहाँ पर हमने ये लिख दिया और ए की वैल्यू हमें यहाँ पर कितनी दे रखी थी, 3 दे रखी है। देखिए ए की वैल्यू 3 है, बी की वैल्यू 2 है। या हमें याद रखना है ए की वैल्यू कितनी है, 3 है और बी की वैल्यू 2 है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर ए हम 3 रख देंगे, जैसे हमने ए को यहाँ पर क्या रख दिया, 3 रख दिया। और बी हमें 2 दे रखा था। 2 का क्यूब कितना हो जाएगा, 2 का क्यूब कितना होता है हमारा, 8 हो जाता है। तो यहाँ पर कितना आ गया, 8 आ गया आपका। यहाँ K1 हमारा कितना आ जाएगा, 24 आ गया, 8 इंटू 3। तो हमें ए इज़ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू 1/B³ दे रखा है। ए इक्वल टू K1/B³ भी होता है, हमने यहाँ पर आपको बता दिया है। ए इक्वल टू K1/B³ हो गया। ठीक है, ए की वैल्यू हमें पीछे क्या दे रखी है, 8/9। तो 8/9 रख दी यहाँ पर हमने ए की वैल्यू। और K1/B³, K1 की वैल्यू क्या है, 24 है। तो K1 यहाँ पर हम 24 पुट कर देंगे। और B³ कितना हो गया आपका, हमें निकालना है, वैल्यू ऑफ बी निकालनी है। तो यहाँ पर B³ हमने ऐसे रख देंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए 9 इंटू 24 और 8B³। लेकिन यहाँ पर आप 8 से C24 भी काट के कितना लग सकता है, 3 आ सकता है। तो 8 से 29, 3 27 आ गया, 9 इंटू 3 हुआ क्योंकि। ठीक है, तो 27 इक्वल टू B³ आ गया। तो क्यूब कितना होता है, बी की वैल्यू यहाँ पर 3 आ जाएगी। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक बैग कंटेन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ज़रूर देखिएगा। आपको इसमें बहुत प्रॉब्लम्स होती है, तभी हमने क्वेश्चन लिया है। अ बैग कंटेन 1 रुपीज़ 50 पैसा 25 पैसा कॉइन इन द रेशियो 5:7:9। इफ द टोटल अमाउंट इन द बैग इज ₹430, फाइंड द नंबर ऑफ 50 पैसे इन बैग। फर्स्ट है 200, सेकंड 240, थर्ड 360, फोर्थ है 280। तो ये क्या कह रहा है, हिंदी में देख लेते हैं। एक बैग में कुछ रुपये हैं, एक 1 रुपये का कॉइन है, 50 पैसे के कॉइन है और 25 पैसे के कॉइन है। किस रेशियो में बता रखे हैं, 5:7:9 में अनुपात है, ये दे रखा है हमें। अगर हमारे पूरे बैग में जो अमाउंट है, कितने रुपए हैं, 430 रुपये दे रखे हैं उस बैग में हमारे हैं। तो हमें क्या निकालना है, 50 पैसे कितने होंगे, कितने कॉइन होंगे 50 पैसे के हमारे बैग में, हमें ये बताना है। ठीक है गाइस, चलिए आंसर की तरफ चलते हैं इसके। तो हम क्या करेंगे, हमें सेम 1 रुपया बनाना है। मेन ये याद रखना है, वी मेक ऑल कॉइन्स टू 1 रुपीज़। हमें 1 रुपया बनाना है हर कॉइन्स को। तो कॉइन हम अगर 1 रुपये का कॉइन लेंगे तो हम 1 रुपया हो जाएगा हमारा। अगर 1 रुपये का एक कॉइन होगा तो 1 रुपया हो गया हमारा। अगर हम 50 पैसे के लेंगे तो हमें कितने कॉइन लेने पड़ेंगे 1 रुपया बनाने के लिए, 2 कॉइन लेने पड़ेंगे, याद रखना है। और 25 पैसे बनाना है तो 25 पैसे के लिए हमें कितने कॉइन लेने पड़ेंगे, कितने लेने पड़ेंगे, 4 कॉइन से हमारे 25 पैसे मतलब 1 रुपया बनता है। 25 पैसे के 25 पैसे, 25 पैसे 25 पैसे कितना होता है, 100। तो 100 पैसे में 1 रुपया। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 5x/1 कर देंगे हम, क्योंकि 5x है क्या, ये 5, 7 और 9 हमें रेशियो दे रखे हैं और हमने ये निकाल दिए कितने कितने में कॉइन्स में डिवाइड होंगे। तो 5x/1 हो गया, 7x/2 हो गया और 9x/4 हो गया। इन तीनों को प्लस करके कितने रुपये हो रहे हैं, बोल रहा है वो 430 रुपये हमारे बैग में है। तो अब इक्वल टू 430 कर देंगे। तो इसके बाद एलसीएम ले लेंगे, 4 आ गया आपका। उसके बाद
1 4 जा 4 4 5 20x प्लस 2 4 2 4 2 7 14x प्लस 9x आ गया। तो ये टोटल कितना होता है 43x अपॉन 4 इक्वल टू 430। 43 से 430 कितने बार कटेगा, 10 बार कट गया। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 40 आ गई। तो हमें नंबर ऑफ 50 पैसा इन बैग कितने आ गए, 7 इंटू 40 दैट इज 280 कॉइन्स। तो आंसर क्या होगा आपका 280 कॉइन्स हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है गाइस, कितना आ जाएगा आंसर 280। अगर हमसे यहीं पर ही पूछा होता कि 1 रुपये के कॉइन कितने होंगे, तो 1 रुपये के कितने होते, हम क्या करते हैं यहाँ पर आपको पता है 5 इंटू कितना आया था हमारा 40, तो 200 कॉइन हो जाते। ठीक है। और अगर हमसे यहीं पर ही पूछा होता 25 पैसे के कितने कॉइन होंगे, तो क्या करते हम, बताइए गाइज, 4 के कितने 9x हैं, तो 9 इंटू 40 कितना 360 ही। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अ बैग कंटेन 1 रुपीज़ 50 पैसा एंड 25 पैसा कॉइन्स इन द रेशियो 30 रेशियो 11 रेशियो 7 एंड द टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स इज 480। फाइंड द नंबर ऑफ 50 पैसा कॉइन्स। तो ऑप्शन आपके 180 140 132 एंड 168। तो इस क्वेश्चन को हिंदी में देख लेते हैं। अब बैग में कितने के हैं, 1 रुपया है, 50 पैसे और 25 पैसे के कॉइन है, किस किस रेशियो में है, किस किस अनुपात में दे रखे हैं, 30 रेशियो 11 रेशियो 7 के। और टोटल नंबर जितने भी कॉइन हैं, कॉइन कितने हैं 480 कॉइन्स हैं टोटल। हमें क्या निकालना है, 50 पैसे के कॉइन कितने होंगे हमें ये बताना है। तो क्वेश्चन सेम नहीं है गाइस, उस पर हमें यहाँ पर नंबर ऑफ कॉइन्स नहीं दिए थे, यहाँ पर हमें नंबर ऑफ रुपीज़ दिए थे। आप देख सकते हैं, देखिए नंबर ऑफ रुपीज़ कितने हैं बैग में बताया था हमें, और लेकिन हमें पर हमें बता रखा है नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हैं बैग में। ठीक है, ये थोड़ा सा डिफरेंस है क्वेश्चन में, लेकिन हम लोग ये समझते हैं कि सेम क्वेश्चन है ये, सेम क्वेश्चन नहीं है ये। ठीक है गाइस, तो इसमें कॉइन्स दे रखे हैं हमें, तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो इस पर क्या करेंगे हम, इसमें भी हमें सेम वही करना है, वी मेक ऑल कॉइन्स टू 1 रुपये। हमें एक सबको 1 रुपया बनाना है। तो एक कॉइन अगर हम लेंगे 1 रुपया लेंगे तो हमें कितना, एक कॉइन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर 50 पैसे का लेंगे तो हमें कितने, 2 कॉइन की ज़रूरत पड़ेगी। 25 पैसे का लेंगे तो हमें कितनी, 4 की कॉइन की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो इस पर हमें बस सेम वही करना है, लेकिन उसमें हम अपॉन में ले जा रहे थे, इसमें इंटू हो जाएगा, याद रखना। 30x इंटू 1 प्लस 11x इंटू 2 प्लस 7x इंटू 4। ये हमें 30 11 और 7 के दे रखा है, रेशियो दे रखा है। तो उस पर हम क्या कर रहे थे, डिवाइड कर रहे थे, इस पर हमें इंटू करना है, इक्वल टू 480। 30x प्लस 22x प्लस 28x कितना आएगा 480। तो 80x इक्वल टू 480, x की वैल्यू यहाँ पर 6 आ गई। लेकिन हम यहाँ पर देखना, यहाँ पर हम ऊपर जो रेशियो दिया था उस पर नहीं करेंगे, हम यहाँ पर जो नीचे हमारा 30x 22x आया 28x आया, उससे 50 पैसे निकालना है। तो 50 पैसे की 22 इंटू 6, तो कितना होगा 132 कॉइन्स टोटल होंगे 50 पैसे के। ठीक है, ये आंसर है आपका। ठीक है गाइस, ये क्या है आपका आंसर है 132। अगर हमें यहीं पर ही पूछा होता कि 1 रुपये के कितने होंगे, तो 1 रुपये के क्या करते हैं हम, 30 इंटू 6 कितना होता है 180 कॉइन। ठीक है, और अगर हमसे यहीं पर पूछा होता कि 25 पैसे के कितने कॉइन होंगे, 25 पैसे के तो 28 इंटू 6 कितना होता है 6 8 जा 48 4 12 6 168 कॉइन्स। ठीक है, ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The ratio of incomes of A and B is 6:5 and they are saving in the ratio 5:4. If they each expenditure is rupees 6,000, what are their incomes? तो इसमें ऑप्शन आपके फर्स्ट 6,000 5,000, सेकंड 5,000 3,500, थर्ड 2,000 1,600, फोर्थ 36,000 30,000। तो इस क्वेश्चन हमने पहले भी कर रखा है, इससे पहले पार्ट में हमने क्वेश्चन कर रखा है, लेकिन हम इसमें थोड़ा शॉर्ट मेथड बताएंगे हम आपको इसमें। तो आपको हिंदी में बता देता हूँ मैं ये। हमें अनुपात दे रखा है इनकम का ए और बी का 6:5 में, और उनकी सेविंग दे रखी है हमें अनुपात 5:4 में, और ये दोनों अगर बचाते हैं 6,000 रुपये, तो हमें इनकम बतानी है दोनों की क्या होगी। तो इसके आंसर की तरफ चलते हैं। तो हमें ए रेशियो बी दे दिया है, तो वहीं पर हमें क्या है, इनकम 6:5 हमें दे रखी है, क्योंकि इनकम यहाँ पर हमें ए और बी की 6:5 और सेविंग 5:4 है। तो यहाँ पर डिफरेंस दोनों में देखिए, डिफरेंस कितने का हो रहा है, 1 का, यहाँ पर भी 1 का। तो 1 का डिफरेंस कितने को दिखा रहा है, क्योंकि इनकम माइनस सेविंग क्या होता है, पहले हमारा फॉर्मूला मैंने तुम्हें याद कराया था, इनकम इक्वल टू एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग होता है, मैंने आपको बता रखा है फॉर्मूला। तो यहाँ पर अगर हमें एक्सपेंडिचर निकालना है तो क्या होगा,
इनकम इक्वल टू सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर होता है, तो इनकम माइनस सेविंग कितना होता है, एक्सपेंडिचर होता है। तो ये अगर हम 6 - 5 कर देंगे 1 आ गया। 1 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें, एक्सपेंडिचर हमें बता रखा है 6000 है। ठीक है गाइज, तो 1 यूनिट की हमारी 6000 आ गई, सीधे हमारा 6 × 6000 करके 36,000 और यहाँ पर 5 × 6000 करके 30,000, सीधे हमारा आंसर आ जाएगा। हमें ज़्यादा फॉर्मूले में रख के पुट करने की सीधे ज़रूरत नहीं है। जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें 6:5, 5:4, जितना डिफरेंस हो, अगर दोनों के बीच में बराबर डिफरेंस है तो ये फॉर्मूला लग सकता है। ठीक है, तो गाइस प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर टू माय चैनल गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन विद दीपक, और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं सो दैट जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम जब मैं वीडियोस डालूं। और बताइए गाइस कि वीडियोस कैसी लग रही हैं आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, और कोई भी क्वेरीज़ हो तो प्लीज़ बताइए। तब तक जो नेक्स्ट वीडियो आएगी तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड तैयारी करते रहिए। एंड आपको इस बार सिलेक्शन लेना है एंड प्राउड फील कराना है अपने पेरेंट्स को। ओके गाइस, बाय, थैंक यू सो मच।